I'm here. I welcome you all in the Career Defense School classes. So today I'm here with the solution of 6th class math paper RMS held today. So let us see what were the correct answers. So the first question is 5000 decagram, you have to change it into the kilogram. So 1 kilogram is equal to 100 decagram. So aapko kitna change karna hai isko, divide karna padega aapko kisse 100 se. So 5000 decagram divided by 100 will be equal to 50 kilogram. So right answer was option A, 50 kilogram. Let us move to the next question. Sum of the place value of digit 8 is. आपको place values का sum निकालना है. तो 896.368 is there. So place value of first 8 will be equal to 800. And place value of this 8 will be equal to 0.008. You have to find out the sum. So 800 plus 0.008. So the right answer is 800.008. B option will be the right answer. Yes, next question 153. Observe the fraction given 9 upon 16. You have to compare it with 15 upon 8. So students, if our denominator is greater than the numerator, so answer will be 0 point something. We do not know the exact answer, but it will be 0 point something. And if the denominator is lesser than the numerator, so the answer will be 1 point something. We are not here given and asked to the collect the correct answer of the proper question. So 0 point something will be there and 1 point something will be there. We only estimate. And you have given that you have to mark the sign of the blank area. So 0 point something is always less than 1 point something. So answer will be 9 upon 16 will be lesser than 15 upon 8. यहाँ से कुछ भी आपका आंसर आए, 1 point कुछ भी आएगा और यहाँ से 0 point आएगा, तो दोनों के बीच में ये वाला जो है वो less है और ये वाला greater है. So you have to place the sign of A option will be here less या फिर smaller than. Next question is find the smallest number which when divided by 5, 10, 15 and 25 leaves no remainder. So you can check it by option. 5 se divide karte hain 10 ko. 10 divide by 5 to the 10, no remainder is there. 10 ko 10 se divide karenge, no remainder will be there. But 10 ko hum 15 se divide karenge, to 0 will be the quotient and 5 will be the remainder. So we are asked to leave no remainder. So you have to check the next option. 150 divided by 5, the answer will be 30. No remainder will be there. 10, 15 ja 150. 15 से करेंगे तो 10 आ जाएगा एंड 25 6 जा 150. सो नो रिमाइंडर विल बी देयर इन द केस ऑफ बी ऑप्शन दैट इज 150. लेट अस मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. देयर आर एक्स सी स्टूडेंट्स इन द क्लास 8. एक्स सी मींस सी स्टैंड्स फॉर 100 एंड एक्स 10 इफ इट इज लाइंग इन द लेफ्ट साइड सो इट विल बी गेट सबट्रैक्टेड. सो एक्स सी इज फॉर 90 मींस देयर आर 90 स्टूडेंट्स इन द क्लास 10 8. XL students are absent today. XL means L is stand for 50 and X is for 10. 50 minus 10, 40 means 40 students are absent today. So they have given you only confusion. This is 90 and this is 40. 90 means 40 students are absent. How many students are present in Roman numeral? You have to convert the Roman numeral. So total students are 90. Absent students, 40. So present will be total minus absent. 90 minus 40, that will be equal to 50 students. So 50 students, 50 is denoted by L. L stands for 50. So A option will be the right answer of this question. Next question is, tank A contains 6 times water as tank B. So let water in tank B is equal to X liter. Let kar liya humne. एंड वाटर इन टैंक ए कितना हो जाएगा, 6 टाइम्स है तो 6x लीटर. अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला, हाउ मच वाटर मस्ट मनोज ट्रांसफर फ्रॉम टैंक ए टू टैंक बी सच दैट द ईच टैंक कंटेन 70 लीटर्स ऑफ वाटर. मतलब क्या है, टैंक ए में और टैंक बी में आपको बराबर बराबर इक्वल क्वांटिटी रखनी है वाटर की, 70 70. सो मींस टोटल वाटर की क्वांटिटी कितनी हो गई, 140. एक्स प्लस 6x शुड बी इक्वल टू 140 and 7x is equal to 140.
एक्स इज इक्वल टू 20. 140 डिवाइड बाय 7 दैट इज 20 लीटर. मींस क्या है कि टैंक बी में हमने लेट किया था एक्स लीटर वाटर, तो इसमें 20 लीटर ऑफ वाटर प्रेजेंट है. टैंक ए में कितना होगा, 140 में से माइनस कर दो तो सारा टैंक ए में ही होगा 120 लीटर. तो कितना इसको ट्रांसफर करना पड़ेगा 120 में से कि ये 70 और ये भी 70 बन जाए. तो ये देखो इसमें से 120 में से कितना माइनस करें कि 70 आ जाए, 50 लीटर्स. सो 50 लीटर्स वाटर मस्ट बी ट्रांसफर टू दिस. 20 को 50 मिलेगा तभी ये 70 होगा. तो ए ऑप्शन विल बी द राइट आंसर हियर. 50 लीटर्स वाटर मस्ट बी ट्रांसफर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका. 17 × 2/3 इज इक्वल टू 17 + a + a. तो 17 × 2/3 इज इक्वल टू 17 + 2a. तो 17 2 जो होता है 34/3 माइनस 17 विल बी इक्वल टू 2a. सो a की वैल्यू क्या आएगी, 34 − 51/3. तो माइनस में तो कोई भी वैल्यू नहीं आ रही है. इस क्वेश्चन में आपकी स्टेटमेंट मिस्टेक है. यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई का साइन आना चाहिए था. तो 17 × 2/3 इज इक्वल टू 17 × a + a कितना होता है 2a. तो 17 से 17 कैंसल, 2 से आपका 2 कैंसल. ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1/3. सो देयर वाज मिस्टेक इन द क्वेश्चन. ए ऑप्शन विल बी द राइट आंसर इफ मल्टीप्लाई साइन विल बी देयर. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज सम ऑफ फर्स्ट टू कॉमन मल्टीपल्स ऑफ 9 एंड 12. 9 और 12 का कॉमन मल्टीपल. 9 1 = 9, 12 के टेबल में नहीं आता. 9 2 = 18, 12 के टेबल में नहीं आता. 9 3 = 27, 12 के टेबल में नहीं आता. तो कॉमन मल्टीपल मतलब दोनों में आना चाहिए. तो 9 और 12 के कॉमन मल्टीपल फर्स्ट क्या होगा, 12 3 = 36, 12 4 = 48, 48 लेकिन 9 के टेबल में 48 नहीं आएगा. ऐसे 12 6 = 72 बनेगा और 9 8 = 72 होता है. तो इनका नेक्स्ट कॉमन मल्टीपल जो आएगा वो 72 आएगा. एंड यू हैव टू फाइंड आउट द सम. तो 36 + 72 कॉमन मल्टीपल्स फाइंड आउट किए, फिर उनका सम. 6 + 2 = 8, 3 + 7 = 10. तो सम विल बी इक्वल टू बी ऑप्शन 108. नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेट ऑफ वन एप्पल इज 50 ग्राम. वन एप्पल का जो वेट है वो 50 ग्राम है एंड वन मेलन का जो वेट है वो 500 ग्राम है. यू हैव टू फाइंड आउट द वेट ऑफ 3 melons एंड 10 apples. तो 3 × 500 g + 10 × 50 g. सो 500 विल बी देयर एंड 3 × 5 = 1500 विल बी देयर. 1500 + 500 दैट इज 2000 g. सो बी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर. अ लेन हैज 150 मीटर लॉन्ग एंड 9 मीटर वाइड इज टू बी पेव्ड विद रेक्टेंगुलर टाइल्स ईच मेजरिंग. A lane 150 meter long, so area of the lane will be 150 meter into 9 meter. A number of tiles you have to require 222.5 centimeter and 7.5 centimeter. ये tiles की dimension है. ये lane का area जहाँ पे tiles लगवानी है. तो number of tiles आ जाएंगी आपकी 150 मीटर इंटू 9 मीटर डिवाइड कर देंगे इससे आपको एरिया ऑफ वन टाइल से. तो 150 इंटू मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे मल्टीप्लाई बाय 100. 9 को मल्टीप्लाई करेंगे 100 से. सिमिलरली 22.5 है तो इसका डेसिमल रिमूव करेंगे, ऊपर 10 लग जाएगा न्यूमिरेटर में. एंड 7.5 का डेसिमल रिमूव करेंगे तो 10 यहाँ पे लग जाएगा. तो नाउ वी विल कट इट. 25 3 = 25 4 = 25 9 = 25 4 = 3 1 = 3 3 3 = 9 3 1 = 3 3 3 = 9 3 1 = 3 5 = 15. दिस विल बी इक्वल टू 50. सो नाउ वी आर लेफ्ट विद 50 इंटू 4 × 4 × 10 × 10. सो 4 4 = 16, 16 5 = 80 इंटू 1 2 3. तो 80,000 टाइल्स आर रिक्वायर्ड
ऑप्शन नंबर डी विल बी द राइट आंसर. 80,000 टाइल्स आर रिक्वायर्ड. सो नंबर ऑफ टाइल्स रिक्वायर्ड विल बी इक्वल टू एरिया ऑफ लेन डिवाइडेड बाय एरिया ऑफ वन टाइल. लेट अस मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. इन व्हाट टाइम 8,000 रुपीज एट 3% पर एनम प्रोड्यूस द सेम इंटरेस्ट एट 6,000 डज इन 5 ईयर्स एट 4%. जितना आपको इंटरेस्ट 8,000 रुपीज 3% पे देते हैं उतना ही 6,000 रुपीज 5 ईयर्स में 4% पे देंगे. तो हाउ मच टाइम विल बी रिक्वायर्ड. सो सिंपल इंटरेस्ट है. फॉर्मूला क्या होता है? पी इंटू आर इंटू टी अपॉन 100. यहां से भी पी इंटू आर इंटू टी बाय 100. सेकेंड टाइम में प्रिंसिपल है 6,000, रेट आपका 4%, टाइम 5 ईयर्स. प्रिंसिपल फर्स्ट टाइम में 8,000, रेट 3%, टाइम टी रेड कर लेंगे. 100 से 100 दोनों का कैंसिल, 000 से 000 कैंसिल. 4 1 जा 4, 4 2 जा 8, 2 1 जा 2, 2 3 जा 6, 3 से 3 कैंसिल. तो टी की वैल्यू कितनी आ गई? 5 ईयर्स. So, time 5 years is required. Option A will be the right answer of this question. Next question is P raised to the power 0 plus Q raised to the power 0 into R raised to the power 0. तो ये हमने law कर रखा है. Any variable having power 0 answer will be equal to 1. तो 1 plus 1 into 1. तो 2 into 1 कितना हो जाएगा? 2. C option right answer. Next question है 7 spiders मेक 7 वेब्स इन 7 डेज. 7 मकड़ियां 7 दिन में 7 जाले बनाती हैं. तो मतलब एक मकड़ी एक दिन में कितना जाला बनाएगी? वन स्पाइडर वन वेब कितने टाइम में बनाएगी? तो बेटा अगर आपको जाल बनाना है तो टाइम तो उतना ही लगेगा ना. चाहे वन स्पाइडर बनाए तब भी उसको 7 ही दिन लगेंगे, टू स्पाइडर बनाए तब भी 7 दिन. मतलब उनको एक जाल बनाने के लिए ही 7 डेज लगते हैं. तो चाहे वन स्पाइडर हो वन वो बनाएगी तो भी 7 डेज ही लगेंगे. तो सी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट शुड कम इन द प्लेस ऑफ क्वेश्चन मार्क? सो अकॉर्डिंग टू द रूल ऑफ बोर्ड मास सिंप्लीफिकेशन में किया है हमने ब्रैकेट ओपन ऑफ डिवाइड मल्टीप्लीकेशन एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन. सो डी डिवाइड इज देयर. 6 और 2 के बीच में डिवाइड का साइन है. तो 4 माइनस 1 प्लस 5 इंटू 6 को 2 से डिवाइड करेंगे दैट विल बी इक्वल टू 3. अगेन मल्टीप्लाई विल बी देयर. 5 इंटू 3 15. तो 4 माइनस 1 प्लस 15 माइनस 1. नाउ एडिशन. 4 प्लस 15 19 माइनस 2 17 विल बी द राइट आंसर ऑप्शन सी. अकॉर्डिंग टू द रूल ऑफ द बोर्ड मास वी विल डू दिस क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन. फ्रूट सेलर बाय करता है लेमन्स को 2 for a rupee. 1 rupees में 2 lemon बाय करता है. मींस कॉस्ट प्राइस ऑफ 2 lemons इज 1 rupees एंड सेल्स देम एट 5 for 3 rupees. 3 rupees में कितने सेल करता है? 5 lemon सेल करता है. तो पहले आपको या तो क्वेश्चन में नंबर ऑफ लेमन्स का जो वैल्यू है वो चेंज सेम करना होगा या फिर रुपीज का चेंज सेम करना होगा. तो इक्वेशन नंबर 1 को मल्टीप्लाई करेंगे 3 से. तो 3 1 जा 3, 3 रुपीज में उसने यानी 6 lemons लिए और 3 रुपीज में उसने 5 lemon सेल कर दिए. ऐसे भी कर सकते हैं. अदरवाइज आप इस इक्वेशन को 5 से मल्टीप्लाई कर लो, इसको 6 से मल्टीप्लाई कर लो. तो 5 6 जा 30 lemons, 5 3 जा 15 rupees. मीन्स नंबर ऑफ लेमन्स की क्वांटिटी अगर हम इक्वल कर ले तो 6 5 जा 30 lemon, 6 3 जा 18 rupees. तो क्या होगा यहाँ पे? देखिए 30 lemons यानी आपने प्राइस जो है वो इक्वल कर लिया. 15 rupees आपका कॉस्ट प्राइस था और सेलिंग प्राइस कितना था? 18 rupees. यानी उसको प्रॉफिट हो रहा है. गेन हो रहा है कितने का? 18 माइनस 15, 3 रुपीज का गेन हो रहा है. बट आपको गेन परसेंटेज में निकालना है. तो गेन परसेंट का फॉर्मूला होता है गेन अपॉन सीपी इंटू 100. तो 3 अपॉन 15 इंटू 100. 3 1 जा 3, 3 5 जा 15, 5 1 जा 5, 5 20 100. तो 20% का प्रॉफिट होगा उसको. सी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन.
Let us move to the next question. All natural numbers and zero are called as dash numbers. देखिए सारे नेचुरल नंबर 1, 2, 3, 4 अप टू एन तक चलते हैं, तो इनको सबको नेचुरल नंबर्स बोलते हैं, बट अगर हम जीरो भी इंक्लूड कर दें तो दिस विल बिकम होल नंबर्स. सो आंसर विल बी सी ऑप्शन, होल नंबर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट नंबर ऑफ फाइव डिजिट विच हैज 123 एज अ फैक्टर. तो कह रहे किस नंबर का फैक्टर 123 होगा, तो हमें नहीं पता, हम 10,000 को पहले लेट कर लेते हैं. तो 123 से इसको डिवाइड करेंगे. 123 ये 7, 7, 8, 8 पे कट होगा. 8, 3 जा 24 कैरी 2, 8, 2 जा 16 और 2, 18 कैरी 1, 8, 1 जा 8 प्लस 1, 9, 10 माइनस 4, 6, 9 माइनस 8, 1, 9 माइनस 9, 0, ब्रिंग डाउन 0, 1 पे कट होगा 123. सो 10 माइनस 3, 7 एंड 4 माइनस 5, 5 माइनस 2 इज 3. सो रिमाइंडर इज 37. अगर ये रिमाइंडर भी उसके अंदर ऐड कर दिया जाता तो मींस ये 123 से पूरा डिविजिबल हो जाता, तो 123 इसका फैक्टर बन जाता. सो 10,037 विल बी द राइट आंसर, ए ऑप्शन विल बी देयर. ये रिमाइंडर आ रहा है, इसी को हम उसके अंदर ऐड कर देंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन, द एलसीएम ऑफ टू प्राइम नंबर्स एक्स एंड वाई इज 161. दो नंबर्स का एलसीएम जो है वो 161 है और दोनों नंबर्स प्राइम है, तो प्राइम नंबर हम पहले चेक करेंगे कि जिनका मल्टीपल जो है हमारे पास 161 आ जाए. तो 7 एंड 23 आर दैट नंबर. और क्वेश्चन में क्या बोला है, कंडीशन गिवन है एक्स इज ग्रेटर देन वाई. सो नंबर्स आर 23 एंड 7, बट एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए, 23 इंटू 7 इज इक्वल टू 161. वैल्यू ऑफ 3y माइनस x, तो 3 इंटू y की वैल्यू क्या है आपके पास, 7 माइनस x, x है 23. 3, 7 जा 21, 21 माइनस 3 कितना हो जाएगा, -2. ऑप्शन ए विल बी द करेक्ट आंसर, -2. टू नंबर्स आर इन द रेशियो 2:3, देयर सम इज 125. 125 सम है दोनों का, दोनों को 2:3 में डिवाइड करना है. तो इजी मेथड से करेंगे, देखिए ऑप्शन से भी कर सकते हैं, 6 प्लस 4, 10, इनका सम नहीं बन रहा 125, इनका भी सम 125 नहीं बन रहा, इनका भी नहीं बन रहा, तो फर्स्ट ऑप्शन इज राइट आंसर. अदरवाइज यू कैन डू एज 2 प्लस 3, 5, 5 की वैल्यू है 125. फ्रॉम हेयर वी विल फाइंड द वैल्यू ऑफ 1 यूनिट, यूनिटरी मेथड का यूज करेंगे यहाँ पे. 5, 2 जा 10, 5, 5 जा 25, तो 1 यूनिट की वैल्यू आ गई 25. तो 2 यूनिट्स की कितनी होगी, 25 इंटू 2, 50, और 25 इंटू 3, 75. तो नंबर्स आर 50 एंड 75. ए ऑप्शन विल बी द करेक्ट आंसर. यू हैव टू फाइंड आउट द एस्टिमेटेड वैल्यू, नॉट द करेक्ट वैल्यू. 9320, तो इसको हम 9300 ले लेते हैं, इसको हम 5400 ले लेते हैं, एंड दिस इज 1000. 7 प्लस 3 प्लस 4, 7 हो जाएगा. 9 प्लस 5, 14 एंड 1, 15. सो 15,700 डिवाइड बाय 498, वी कैन एस्टिमेट इट एज 500, एंड 9, 29, 9, 30, 6, 60, 6 प्लus 3, 9, 9 plus 5, 14 and 6, 20. सो 2090 डिवाइड करेंगे इसको 2090 से. यू हैव टू फाइंड आउट द एस्टिमेटेड वैल्यू, सो कैंसल 0 बाय 0, एंड 200 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 15 आ जाएगा. तो 2 इंटू 7 एंड हाफ, तो डी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर, 7.5 से मल्टीप्लाई करना होगा, 7.5. टू नंबर्स हूज सम इज 84 कैन नॉट बी इन द रेशियो. तो नेक्स्ट क्वेश्चन सेज दैट कि 84 किस रेशियो से नहीं आ सकता. तो सम ऑफ रेशियोज कितना है, 7 प्लस 5, 12, 12 का मल्टीपल 7, 84 आ सकता है. 13 प्लस 8, 1, 21, 28 इंटू 4 करेंगे, 84 आ जाएगा. 1 प्लस 3, 4, 4 को 21 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 84 आ सकता है. 3 प्लस 2, 5, 5 के टेबल पे कभी भी 84 नहीं आएगा. सो डी ऑप्शन 3:2 कैन नॉट बी डूइंग, डी ऑप्शन विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 600 ऑफ मींस मल्टीप्लाई
150% एंड 0.02%। तो परसेंट रिमूव किया, डिनोमिनेटर में 100 आ गया, इस डेसिमल को रिमूव करेंगे 100 और आ जाएगा। सो नाउ वी विल कैंसल 0 बाय 0, 2 1 जा 2, 2 5 जा 10, 5 1 जा 5, 5 3 जा 15, 00 इज कैंसल बाय दिस 00, एंड 6 3 जा 18 अपॉन 100। आंसर विल बी 0.18। ए ऑप्शन विल बी द करेक्ट आंसर। वट इज द नेक्स्ट नंबर इन द सीरीज? सो वी विल फाइंड आउट द डिफरेंस बिटवीन द टर्म्स 2 एंड 5, 3। 5 एंड 9 में कितने का गैप है? 4 का। 9 एंड 14 में कितने का गैप है? 5 का। 14 एंड 20 में कितने का गैप है? 6 का। तो नेक्स्ट आपका गैप कितने का होना चाहिए? 7 का। तो 20 प्लस 7 27। सी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर, 27। लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ ए रेक्टेंगल आर डबल्ड, हाउ डज पेरीमीटर चेंज? तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है? 2 इंटू 12 प्लस बी। लेंथ और ब्रेथ दोनों को डबल कर दिया, तो 2 इंटू 2L प्लस 2B, एल की जगह पे 2L और बी की जगह पे 2B। अब दोनों में से 2 कॉमन लेंगे, तो 2 इंटू 2 ब्रैकेट स्टार्ट L प्लस बी, 2 इंटू 2 4L प्लस बी। तो न्यू पेरीमीटर विल बी इक्वल टू 4 इंटू 12 प्लस बी, ओल्ड पेरीमीटर वाज 2 इंटू 12 प्लस बी। तो 2 टाइम्स हो रहा है, सो बी ऑप्शन डबल। इफ साइड्स आर डबल सो पेरीमीटर विल आल्सो बी डबल। व्हाट इज द अमाउंट ऑफ सरफेस एनक्लोज्ड बाय अ क्लोज प्लेन फिगर? एक क्लोज प्लेन फिगर कितना सरफेस ऑक्यूपाई करता है, उसको क्या बोलते हैं? एरिया। ऑप्शन ए विल बी द राइट आंसर। मेनी टाइम्स वी हैव डन दिस क्वेश्चन। विच सॉलिड हैज द ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फेसेस? सिलेंडर में आपके पास 3 फेसेस होते हैं, क्यूब के 6 फेसेस, ट्रेंगुलर प्रिज्म 5 फेसेस, कोन में आपके पास 3 फेसेस और सॉरी 2 फेसेस। सो आपका क्यूब विल बी द राइट आंसर। मैक्सिमम नंबर ऑफ फेसेस फाइंड आउट करना। अविनाश डिवाइडेड अ वाटरमेलन इनटू 18 पार्ट्स, ज्योति 8 7, दिव्या 8 4, व्हाट फ्रैक्शन ऑफ वाटरमेलन रिमेन? देखिए 18 पार्ट्स थे वाटरमेलन के, 7 ज्योति खा गई, तो बचे कितने? 11 पार्ट्स। 4 वाज ईटन बाय दिव्या, सो रिमेनिंग आर 7 पार्ट्स। सो 7 अपॉन 18, रिमेनिंग पार्ट इज 7 अपॉन 18। सी ऑप्शन विल बी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2 प्लस 8 इंटू 0.1, सो 8 इंटू 1 अपॉन 10 वी कैन राइट हियर एज 6 इंटू 1 अपॉन 100, डेसिमल रिमूव किया, 4 इंटू 1 बाय 1000। You can take LCM, 1000 will be the LCM. There is nothing, so we will write here 1. 1000 into 2, this will become 2000. Into 100 karenge, to 800. 10 se karenge, 60. 4 will be written as it is, because 1000 is with us. So 2000 plus 800 plus 60 plus 4, so 2864 divided by 1000. So 2.864 will be the right answer. B option will be the right answer of this question. Now you have to solve the 3.92 into 4.08. So this calculation is very tough if you can see, but you will have to make the identity here. So 4.00 minus 0.08, 4 में से अगर 0.8 माइनस कर दो 3.92 बन जाएगा। ऐसे 4.0 प्लस 0.08 कर दें तो क्या हो जाएगा? 4.08 मिल जाएगा। So we have written that a minus b into a plus b, that is equal to a square minus b square. So 4 square minus 0.08 square. 4 ka square hota hai 16. 8 ka square hota hai 64. Two zeros are here. Jab square karenge to 4 points aa jayenge. So decimal will become here. So 16.0000 minus 0.0064. 10 minus 4, 6, 9 minus 6, 3, 9, 9, and this will become 5, 15.9936. B option will be the correct answer of this question. Now 2A, bracket open karenge, minus 3B, minus A, here is subtraction sign, so sign will be reverse, inner bracket sign will be reverse. A minus 2C plus 3B.
फोर सी माइनस थ्री ए प्लस थ्री बी प्लस थ्री टू द सिक्स सी। अगेन वी विल ओपन दिस ब्रैकेट, 3b माइनस ए माइनस माइनस प्लस 2c माइनस 3b प्लस 4c माइनस 3a प्लस 3b प्लस 6c एंड वी विल कंप्लीटली ओपन दिस ब्रैकेट, 2a माइनस सारे साइन अंदर के चेंज हो जाएंगे। अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, पहले अंदर वाले ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं। सो 3b एंड 3b प्लस माइनस कैंसल, 4c प्लस 2c 6c, 6c प्लस 6c 12c एंड माइनस ए माइनस 3a, तो माइनस 4a प्लस 3b प्लस 12c। ओपन करेंगे ब्रैकेट को, 2a माइनस, सो दिस विल बिकम 3a एंड माइनस ए, तो माइनस 4a करते ब्रैकेट को, 2a माइनस है तो प्लस 4a माइनस 3b माइनस 12c, 6a माइनस 3b माइनस 12c। आई थिंक देयर इज गेटिंग मिस्टेक इन दिस क्वेश्चन। अगेन वी विल ट्राई टू डू दिस। ए बी माइनस ए माइनस 2c प्लस 3b प्लस 4c माइनस 3a प्लस 3b माइनस माइनस प्लस 2c एंड नाउ दिस ब्रैकेट विल बी ओपन, ए बी माइनस ए प्लस 2c माइनस 3b प्लस 4c माइनस 3a प्लस 3b प्लस 2c एंड हियर इज 2a माइनस, सो चेंज कर लेते हैं 2a, साइन रिवर्स, माइनस प्लस माइनस एंड माइनस, तो माइनस 2c माइनस 2c माइनस 4c एंड माइनस 4c माइनस 8c, डी ए प्लस 8, 4a प्लस 2a 6a एंड माइनस 3b प्लस 3b कैंसिल आउट, माइनस 3b इज लेफ्ट। देर इज मिस्टेक इन दिस क्वेश्चन, 6a माइनस 8c माइनस 3b, यहाँ पे 6a भी आएगा आपके पास बिकॉज माइनस माइनस प्लस 2a, यहाँ पे एक ए हमें यहाँ से मिलेगा, 3a प्लस के हो जाएंगे। अच्छा ठीक है, ये माइनस करते हैं, माइनस और माइनस 6a आना चाहिए, क्वेश्चन में मिस्टेक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 3a से 3a कट नहीं होगा उसमें। व्हाट इज 125% ऑफ 1 आवर, 125% 125 अपॉन 100, 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनट्स, सो 0 इज कैंसिल बाय 0, 2 3 जा 6, 2 5 जा 10, 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, 5 5 जा 25, 25 इंटू 3 75 मिनट्स, ए ऑप्शन विल बी द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, एट सिंपल इंटरेस्ट अ सम बिकम्स 8/7 ऑफ इटसेल्फ इन 2.5 इयर्स। यार 2.5 इयर्स में एक जो सिंपल इंटरेस्ट है, सिंपल इंटरेस्ट अगर कोई हम मनी लेंड करते हैं तो सम जो है वो 8/7 टाइम्स बन जाता है खुद का। तो लेट पी इज इक्वल टू एक्स, प्रिंसिपल को हमने एक्स लेट कर लिया तो अमाउंट कितना बन जाता है, 8/7x। तो इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, तो 8/7x माइनस एक्स दैट इज एक्स अपॉन 7, यहाँ से इंटरेस्ट आ गया एक्स अपॉन 7। अब इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, पी इंटू आर इंटू पी बाय 100,
एक्स अपॉन 7 इज इक्वल टू, प्रिंसिपल को एक्स लेट किया था, रेट आपको निकालना है, टाइम आपका 2.5 ईयर्स, अपॉन 100, एक्स से एक्स कैंसिल, पॉइंट कैंसिल करेंगे 10, 25 वन जा 25, 25 फोर जा 100 एंड 4 टाइम्स जा 40, तो 1/7 इज इक्वल टू r/40, तो r कितना आ जाएगा, 40/7, 40/7 मीन्स 5 × 5/7, 7 × 5 = 35 प्लस 5, 40/7%. बी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. हाउ मेनी 3000 ml बोटल्स आर फिल्ड अप फ्रॉम 7.5 m³ ऑयल. सो 1 m³ ऑयल जो है, 1 m³ इज इक्वल टू 10^6 ml. सो वी हैव टू कन्वर्ट 7.5 m³ टू 7.5 × 10^6. और 1 बोतल में कितना आ जाएगा लिक्विड, कैपेसिटी ऑफ 1 बोतल इज 3000 ml, तो 7.5 × 10^6 डिवाइडेड बाय 3000, पॉइंट रिमूव करेंगे यहाँ पे 10 लग जाएगा, 10^6 आर देयर, तो 3 एंड 1, 4 जीरोज विल बी हेयर, 6 − 4 2 जीरोज विल बिकम, तो 10^2 आ जाएगा यहाँ पे कट करने के बाद. 75 × 10 × 10 डिवाइड बाय 3, 25 × 10 × 10, 2500 विल बी देयर. बी ऑप्शन विल बी देयर, 2500 बोटल्स कैन बी फिल्ड फ्रॉम दिस लिक्विड. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 184, √1 × 9/16, 16 × 1 = 16 प्लस 9, 25/16, तो 25 इज द रूट ऑफ 5 एंड 16 √4, 5/4, 1 × 1/4 विल बी द राइट आंसर, बी ऑप्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन, एवरेज ऑफ 7 कंसेक्यूटिव नंबर्स इज 20, द लार्जेस्ट ऑफ दीज. देखिए 7 लगातार संख्याएं हैं, उनका जो आपको औसत दिया गया वो 20 दिया गया, मीन्स एवरेज मल्टीप्लाई बाय नंबर, वी कैन फाइंड आउट द सम ऑफ 7 नंबर्स फ्रॉम हियर. एवरेज इज 20, नंबर्स आर 7, तो सम विल बी इक्वल टू 140. लेट फर्स्ट नंबर इज एक्स, नेक्स्ट इज एक्स प्लस 1, एक्स प्लस 2, एक्स प्लस 3, एक्स प्लस 4, एक्स प्लस 5 एंड एक्स प्लस 6. अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देयर सम विल बी इक्वल टू 140, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो 7x, 1 + 2 = 3, 3 + 3 = 6, 6 + 4 = 10, 10 + 5 = 15, 15 + 6 = 21. So 7x + 21 is equal to 140. 7x is equal to 140 − 21. So 119 will be there. And x ki value aa jayegi 119/7, 17. First number होगा 17, 17 + 1 = 18, 19, 20, ऐसे चलते रहेंगे ये. Largest number पूछा है, तो largest number is x plus 6, means 17 + 6 is equal to 23. B option will be the right answer. चेंज इन टू डेसिमल, 3/8 को चेंज करना है आपको डेसिमल में, तो 3 विल बी हेयर, डिवाइड बाय 8, 0, डेसिमल प्लेस करेंगे, 8 × 3 = 24, 10 − 4 = 6, वी विल ब्रिंग डाउन 0, 8 × 7 = 56 एंड 8 × 5 = 40, 0.375 विल बी द राइट आंसर, डी ऑप्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन, यू हैव टू मेक द स्मॉलेस्ट नंबर ऑफ द 5 डिजिट यूजिंग दीज डिजिट्स. सो स्मॉलेस्ट नंबर इज फॉर्म्ड 10348. आपको क्या करना है, इसको असेंडिंग ऑर्डर में कर देना है, बट अगर हम जीरो से स्टार्ट करते हैं ऐसे, तो दिस विल बिकम 4 डिजिट नंबर. सो यू हैव टू टेक 0 एट द सेकेंड पॉइंट. दिस इज द करेक्ट आंसर, 10348. नेक्स्ट क्वेश्चन, A bus starts at 10 a.m. and reach any place by 3:40 p.m. Find the time taken by the bus in whole journey. So 10:05 a.m. पे वो चली थी बस and 3:40 p.m. पे वो पहुंचती है. तो 10:05 से लेके 12 तक कितना हो जाएगा? 10 to 12 तक आपके 2 hours हो जाएंगे और 3:40 तक आपके कितने हो जाएंगे? 3:40 hours. तो 3 + 2, 5 hours and 40 minutes होने चाहिए. ठीक है, बट देखिए यहाँ पे हमने 10 से स्टार्ट किया ना, तो उसने 10:05 से स्टार्ट कर रखा, तो 5 मिनट्स यहाँ से कम करने पड़ेंगे ना, तो 5:40 - 5
5 hours and 35 minutes taken by whole journey. B option will be the correct answer. What is the greatest 2-digit prime number? तो prime 99 11 से कट हो रहा है, 9 से कट हो रहा है, प्राइम नहीं होगा. 91 7 से भी कट हो जाता है, 13 से भी प्राइम नहीं होगा. ये 3 से कट हो जाएगा, 29 आ जाएगा. तो सी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर. 97 इज द ग्रेटेस्ट 2-digit प्राइम नंबर. फाइंड द स्मॉलेस्ट 3-digit नंबर विच इज कम्प्लीटली डिविजिबल बाय 15. 15 से कम्प्लीटली डिविजिबल, 15 7 का 105. सी ऑप्शन स्मॉलेस्ट पूछा था ना. 101 कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होगा, 15 के टेबल पे नहीं आता. बाकी रेस्ट जो है वो ग्रेटेस्ट नंबर है, हमें स्मॉलेस्ट चाहिए. वट इज द 7.5% ऑफ 2000? तो 7.5% है तो 100 इंटू 2000, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल. 75 बाय 10 इंटू 20, डेसिमल रिमूव किया. 10 वन जा 10, 10 टू जा 20. 75 इंटू 2 150. 150 रुपीज. डी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर. पर्सन बोट एग्स विद द प्राइस ऑफ 20 पर डजन. 20 रुपए में दर्जन में कितने होते हैं? 12. तो 12 एग्स परचेज किए तो कॉस्ट प्राइस आ गया 20 रुपीज 12 एग्स. अब सेलिंग प्राइस में क्या कह रहा है? सेल देम एट द रेट ऑफ 2 रुपीज पर एग. तो स्टूडेंट्स नंबर ऑफ एग्स को सेम करना है, तो सेम करने के लिए 2 रुपीज पर एग वो सेल करता है. तो 12 एग्स का ही कॉस्ट प्राइस है, 12 का ही सेलिंग प्राइस निकालेंगे. 12 2 या 24, तो 20 रुपए के 12 अंडे लाया, 24 रुपए के 12 अंडे बेच दिए. तो प्रॉफिट कितने का हुआ? 4 रुपीज का. बट यू हैव टू फाइंड आउट द गेन परसेंट. तो गेन परसेंट होता है गेन बाय सीपी इंटू 100. तो 4 रुपीज का गेन 20 सीपी इंटू 100. 21 या 20, 25, 5 4 या 20%. ए ऑप्शन विल बी द राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन. बेल ऑफ 3 चर्चेस रिंग इन द इंटरवल्स ऑफ 10, 12 एंड 15 मिनट्स. तो बेल स्टार्ट्स 8:30 AM टुगेदर रिंग, एंड वन व्हेन विल दोस बेल रिंग नेक्स्ट टाइम टुगेदर. सो वी विल टेक द एलसीएम. 10, 12 एंड 15 का एलसीएम आ जाएगा आपका 60 मिनट्स. तो 60 मिनट्स मीन्स 1 आवर. तो 8:30 पे वो बेल सुबह बजी थी इकट्ठी, तो अब दोबारा 1 घंटे बाद बजेंगी 9:30 पे. 9:30 AM करेक्ट आंसर बी ऑप्शन. नेक्स्ट आपको सॉल्व करना है सिंगल फ्रैक्शन में. 1/2 + 2/3. सो वी विल टेक द एलसीएम ऑफ द डिनोमिनेटर. 3 2 जा 6, 3 1 जा 3, 2 2 जा 4, 7/6. बी ऑप्शन. बी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द प्लेस वैल्यू एंड फेस वैल्यू ऑफ 7? तो प्लेस वैल्यू होगी इसकी, ये टेंथ प्लेस पे है तो प्लेस वैल्यू हो जाएगी 70. एंड फेस वैल्यू इज द सेम एज दैट नंबर. तो 70 - 7 दोनों का डिफरेंस चाहिए 83. सॉरी 70 - 7, सो यहाँ पे 10 - 7 करेंगे 3, दिस विल बिकम 6, 63. सॉरी ए ऑप्शन विल बी द राइट आंसर, 63. विनोद टाइप 540 लेटर्स इन हाफ एन आवर. तो 540 लेटर्स लिखता है विनोद हाफ एन आवर में, मीन्स 30 मिनट्स में लिखता होगा. तो 1 मिनट में कितना लिख लेगा? 540 / 30 आपको 6 मिनट में बताने हैं. तो 540 / 30 × 6, 3 1 जा 3, 3 18 जा 18, 6 जा 108. 108 लेटर्स विल बी द राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन. रोमन न्यूमरल्स ऑफ 67. तो 67 होता है आपका 50 + 10 + 7. 50 होता है एल के लिए, 10 के लिए एक्स, 7 इज 5 + 2, 5 इज फॉर वी एंड 2 इज फॉर दिस. तो एल एक्स वी आई आई. बी ऑप्शन इज राइट आंसर. सो रुपीज 1000 इज डिवाइडेड बिटवीन ए एंड बी इन द रेशियो 3:2. सिमिलर क्वेश्चन वी हैव डन अर्लियर. 3 + 2 इज 5. 5 यूनिट्स इज 1000 रुपीज. सो 1 यूनिट विल बी इक्वल टू 200. एंड 200 × 3 = 600. 200 × 2 = 400. ए विल रिसीव. ए ने कितना रिसीव किया? 600. अगर बी का पूछे तो 400. सी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंबर इज इंक्रीज बाय 10% देन रिड्यूस बाय 10%, न्यू नंबर विल बी हाउ मच ऑफ फर्स्ट नंबर। इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है सक्सेसिव चेंज, ए प्लस बी प्लस ए बी अपॉन 100। अगर वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो प्लस साइन लेंगे, डिक्रीज हो रही है तो माइनस भी ले सकते हैं इसी फॉर्मूले में। तो पहले वैल्यू इंक्रीज हुई तो मीन्स प्लस 10, देन रिड्यूस हुई 10 से तो माइनस 10। अब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस और माइनस माइनस, तो 10 × 10/100, एक प्लस का 10 एक माइनस का कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल, तो -1%। बी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। सो लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस पेपर वाज सम ऑफ द एजेस ऑफ 3 पर्संस, जो सपोज कर लिए हमने ए बी सी तीनों पर्संस के एजेस का सम है 100 ईयर्स, व्हाट विल बी द सम ऑफ देयर एजेस आफ्टर 5 ईयर्स। तो आफ्टर 5 ईयर्स क्या होगा, ए विल बी 5 ईयर्स एडिंग मोर एज, ए की एज 5 साल बढ़ जाएगी, बी विल आल्सो इंक्रीज बाय 5 एंड सी विल आल्सो इंक्रीज बाय 5। तो ए प्लस बी प्लस सी, 5 5 10, 10 + 5 15। तो ए प्लस बी प्लस सी सम हमें पता है फर्स्ट इक्वेशन से कितना है, 100 ईयर्स, सो 100 + 15 विल बी इक्वल टू 115 ईयर्स। सो बी ऑप्शन विल बी द राइट आंसर, आफ्टर 5 ईयर्स दे विल बी ऑफ 115 ईयर्स। तो स्टूडेंट्स नाउ वी आर कंप्लीटेड विद द पेपर एंड अकॉर्डिंग टू मी ऑल द क्वेश्चंस वी हैव डिस्कस्ड इन द क्लास एंड पेपर वाज वेरी वेरी इजी एंड आई होप एंड आई विश फॉर योर बेटर रिजल्ट्स, ऑल द बेस्ट, माय विशेस आर देयर विद यू। लेटेस्ट एग्जाम अपडेट्स जानने के लिए डाउनलोड करें कैरियर डिफेंस स्कूल का एंड्रॉयड ऐप।